السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا إذا كان من الهالكين صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وعلى أصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته الى يوم الدين اما بعد. کل کے درس میں میں نے بات ذکر کی تھی کہ انشاءاللہ آج زیورات سونے اور چاندی کے زیورات میں زکوٰۃ کا کیا حکم ہے, اس موضوع پر گفتگو کی جائے گی, کیونکہ یہ موضوع بڑا ہی اہم ہے اور اس مسئلے کے اندر شدید اور قوی اختلاف اہل علم کے درمیان, لہذا یہ موضوع ایسا تھا کہ اس کے لیے مستقل ایک نشست کی ضرورت تھی. تو آج زکوٰۃ کے احکام و مسائل کے تحت میرا موضوع یہی ہے کہ سونے اور چاندی کے زیورات میں زکوٰۃ کا کیا حکم ہے. قبل اس کے کہ میں لوگوں کے اختلاف یا علماء کے اختلافات آپ لوگوں کے سامنے بیان کروں اور ان کے دلائل پیش کروں, میں مناسب اور بہتر یہ سمجھتا ہوں کہ زیورات کے بارے میں جن مسائل پر علماء کے ہاں اتفاق ہے اور اجماع ہے بہت سارے مسائل میں یا اکثر اتفاق ہے, ان مسائل کو میں آپ کے سامنے پہلے بیان کر دوں, اس کے بعد پھر سونے اور چاندی کے زیورات میں جو اہل علم کے ہاں اختلاف ہے اس کو میں آپ کے سامنے بیان کروں. تو آئیے شروع کرتے ہیں. نمبر ایک, اگر سونے اور چاندی کے زیورات جو عورت کے پاس ہوتے ہیں اگر وہ تجارت کے لیے ہوں یا کرائے پر دینے کے لیے ہوں یا انویسٹمنٹ کے لیے ہوں یا خرچ کے لیے ہوں, یعنی اس کو بیچ کر کے خرچ چلایا جاتا ہے, تو ایسی صورت میں اس پر زکوٰۃ ہے. اس مسئلے میں کوئی اختلاف نہیں ہے, اس مسئلے میں علماء کے درمیان کوئی اختلاف نہیں ہے کہ اگر وہ زیورات تجارت کے لیے ہوں یا کرائے پر دینے کے لیے ہوں یا سیونگ اور بچت کے لیے ہوں یا خرچ کے لیے ہوں, یعنی ان زیورات کو بیچ کر کے وہ اپنا انہیں گھر کا خرچ چلتا ہے تو ایسی یا اپنے دیگر ضروریات پر خرچ کیا جاتا ہے, تو اگر اس شکل کے لیے زیورات ہیں تو ایسی صورت میں اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے کہ اس پر زکوٰۃ ہے. نمبر دو, سونے اور چاندی کے جو سکے اور ڈلیاں ہیں اور اس کے جو بسکٹ ہیں اس میں زکوٰۃ ہے, اس میں بھی کوئی اختلاف نہیں ہے. نمبر تین, جو زیورات حرام ہیں جن کا استعمال کرنا ان پر بھی زکوٰۃ ہے, اس مسئلے کے اندر بھی علماء کا اجماع ہے. کیوں؟ اس لیے کہ شریعت نے جس چیز کے استعمال کو حرام کر دیا ہے تو غیر مستعمل کے حکم میں آ گیا, اور جب وہ غیر مستعمل کے حکم میں ہے تو اس پر زکوٰۃ واجبی ہو جاتی ہے, اور اس بات پر علماء کا اجماع ہے. امام نووی فرماتے ہیں اما الحلی المحرم فیجب الزکوٰۃ فیہ بالاجماع, رہے وہ زیورات جو حرام ہیں تو اس میں اجماعی طور پر زکوٰۃ واجب ہے, یعنی اس پر تمام علماء کا اجماع ہے. روضۃ المحبین میں انہوں نے اس مسئلے کو بیان کیا ہے. اب کون سے زیورات حرام ہوتے ہیں, کچھ تفصیل میں آپ کے سامنے بیان کر دوں. جیسے سونے اور چاندی کے برتن ہیں, ان میں کھانا شریعت کے اندر حرام ہے, تو اگر کسی کے پاس سونے اور چاندی کے برتن ہیں اور نصاب کو پہنچ رہے ہیں تو اسی صورت میں ان میں زکوٰۃ دینا ضروری ہے. یا مرد کے پاس زیورات ہوں جیسے سونے کی چین ہو یا توق ہو, تو ایسی صورت میں چونکہ مرد کے لیے سونے کا استعمال کرنا حرام ہے, لہذا اگر مرد کے پاس سونے کے زیورات ہیں چاہے وہ استعمال کرتا ہو یا پہننے کے یا کرائے پر دینے کے لیے لیا ہو یا گھر میں ایسے ہی رکھا ہو, کسی بھی مقصد کے لیے اگر اس کے پاس سونے کے زیورات ہیں مرد کے اپنے, تو اسی صورت میں اس کے اوپر زکوٰۃ فرض اور واجب ہو جاتی ہے, اس میں علماء کا کوئی اختلاف نہیں ہے. یا مرد کے پاس سونے کی بٹن ہے, سونے کا قلم ہے, سونے کی دوات ہے, سونے کا مصحف ہے, یعنی مصحف کے پیپر یا جس میں رحل ہوتی جس میں انسان قرآن رکھتا ہے, وہ اگر سونے کا رکھا ہوا ہے تو اسی ساری چیزوں میں اس کے اوپر زکوٰۃ ہوتی ہے. اس طریقے سے امام ابن عثیمین رحمۃ اللہ نے بیان کیا ہے کہ ایسے عورت کے پاس اگر ازدہے کی شکل میں زیورات ہوں
या किसी सांप की शक्ल में हो या तो ऐसी सूरत में वो भी हराम होता है, लिहाजा उस पर ज़कात देना उसके लिए ज़रूरी है। या इस तरीके शेर और चीते की शक्ल में उसके पास जेवरात हों या बुतों की शक्ल में जेवरात हों, तो ये तमाम चीज़ें हराम हैं पहनना इस तरीके से, लिहाजा ऐसी सूरत में ज़कात देना वाजिब और ज़रूरी है। या सोने की तलवार हो, सोने की बंदूक हो, सोने का चश्मा हो, या इस तरीके सोने के जूते हों, चप्पल हो, कपड़े हों, कोई भी चीज़ हो मर्द के लिए औरत के लिए, तो ऐसी सूरत में उस पर ज़कात देना ज़रूरी है, उस पर ज़कात देना ज़रूरी है, क्योंकि इस पर उलमा का इजमा है, जैसा कि इमाम नवी रहमतुल्लाह ने बयान फरमाया। चौथी चीज़ यह है कि जो जेवर होता है ये मर्दों की हाजत या उसकी फितरत के तकाज़ों में से नहीं है, इसीलिए मर्द पर सोना हराम है। ये जेवर औरतों के लिए होता है, मर्द के लिए सिर्फ चांदी की अंगूठी जायज़ है। तो जब मसला ये है, सूरत हाल ये है, तो इसी सूरत में अगर कोई चांदी की जीनत, चांदी की अंगूठी बतौर जीनत पहनता है, तो जाहिर बात है कि उसका ये जेवर निसाब तक नहीं पहुँचेगा, तो उसमें ज़कात देने का सवाल ही नहीं पैदा होता है। क्योंकि आम तौर पर जो औरतों के पास माल नहीं होता है, आम तौर पर जो माल होता है वो मर्दों के पास होता है, और मर्दों के लिए जेवरात का इस्तेमाल करना हराम होता है, जेवरात इस्तेमाल करना हराम होता है मर्दों के लिए। सिर्फ सोने चांदी की अंगूठी उनके लिए जायज़ है, बाकी और सोने के जेवरात उनके लिए इस्तेमाल करना हराम है, हत्ता कि सोने की अंगूठी वगैरह भी उनके लिए हराम है। तो ऐसी सूरत में जब मर्दों के लिए चीज़ हराम है, तो फिर उनका जेवर कब निसाब को पहुँचेगा, जबकि सिर्फ चांदी की अंगूठी उनके लिए जायज़ है। इसलिए जेवर औरतों का है, और जेवर या और औरतों के पास ज़्यादा माल नहीं होता, माल के मालिक ज़्यादा मर्द होते हैं, लिहाजा ये भी इंसान को जहन में रखना चाहिए कि ये भी इख्तलाफ का एक सबब हो सकता है। पांचवी चीज़ यह है कि इस बात पर भी उलमा का इत्तेफाक है कि सोने और चांदी के अलावा जो भी कीमती धात हैं, अगर उनमें से किसी के पास जेवर जैसे मोती वगैरह है, तो उसमें ज़कात नहीं है, इल्ला ये कि अगर उसकी तिजारत इंसान करता हो तो माले तिजारत में शुमार होगा, तब जा कर के उसके अंदर ज़कात होगी, क्योंकि ये सोने और चांदी में दाखिल नहीं है, और ज़कात सोने और चांदी के अंदर होती है। लिहाजा याकूत, ज़मुर्रुद या कीमती जो है पत्थर या इस तरीके से मोती, ये सब सोने और चांदी में दाखिल नहीं है, लिहाजा इनमें ज़कात नहीं है। इब्ने अब्दुल बर रहमतुल्लाह ने बाकायदा इस बारे में इजमा नकल किया है कि अगर ये मोती वगैरह के इंसान के पास जेवरात हैं, हुली हैं, तो ऐसी सूरत में उसके ऊपर ज़कात नहीं है, इल्ला ये कि सोने और चांदी के हों, उसके अंदर सोना और चांदी भी हो, तब जा कर के ज़कात हो सकती है। लेकिन अगर सोना और चांदी उसके अंदर नहीं है, सिर्फ मोती वगैरह है, तो ऐसी सूरत में उसमें ज़कात नहीं है। यहाँ एक इतराज़ हो सकता है कि करेंसी भी तो सोने और चांदी में दाखिल नहीं है, तो फिर उसमें ज़कात क्यों है? जैसे मोती सोने चांदी में दाखिल नहीं है, और कुरान और हदीस के अंदर ज़हब और फिद्दा का लफ्ज़ आया हुआ है, तो चूँकि ये उसमें दाखिल नहीं है इसलिए उसमें ज़कात नहीं है, तो करेंसी भी सोने में और चांदी में दाखिल नहीं है, तो उस पर ज़कात क्यों है? तो उसका जवाब ये है कि करेंसी कोई भी हो, चाहे रुपया हो या डॉलर हो या कोई भी करेंसी हो दुनिया की, उसकी असल सोना है या चांदी है, इसलिए उसके अंदर ज़कात होती है। जबकि जो मोती वगैरह है, कीमती पत्थर हैं, उनकी असल सोना और चांदी नहीं है, इसलिए उसके अंदर ज़कात नहीं होती। तो मालूम यह हुआ कि अगर सोने और चांदी के अलावा मोती वगैरह का जेवर है, तो इसी सूरत में उसके ऊपर ज़कात नहीं है। ये पांच चीज़ें हो गई। इमाम इबाद रहमतुल्लाह ने बयान किया है कि मुजौहरात मिन गैर ज़हब वल फिद्दा कल मास लैस फीहा ज़का, सोने और चांदी के अलावा जैसे अलमास वगैरह ये कीमती पत्थर होता है, उसका अगर किसी के पास यानी जेवरात हैं, तो उसमें ज़कात नहीं है, इल्ला अन युरादु बिहा तिजारा, हाँ अगर उसका मकसद तिजारत का है, तो इसी सूरत में माल तिजारत में शुमार होगा, तो उसमें ज़कात दी जाएगी। नंबर छः, सोने चांदी के जेवरात में ज़कात वाजिब है या वाजिब नहीं, इस मसले के अंदर इख्तलाफ है। अलबत्ता ज़कात देना सब के यहाँ अफजल है, इसमें कोई इख्तलाफ नहीं है, सब के यहाँ अफजल है ज़कात देना, लेकिन इख्तलाफ इस मसले के अंदर है कि सोने और चांदी के जेवरात में ज़कात देना वाजिब है या वाजिब नहीं है। जहाँ तक अफजल की बात है, अहवत की बात है, तो इसमें कोई उलमा का कोई इख्तलाफ नहीं है। नंबर सात, अगर कोई शख्स ज़कात देने से बचने के लिए अपनी बीवी के लिए जेवरात बनाता है,
तो उस पर भी ज़कात फ़र्ज होगी, इसमें भी कोई इख्तलाफ नहीं है। यानी किसी आदमी के पास बहुत ज़्यादा माल है और वो अपनी बीवी को सिर्फ इसलिए जेवरात बना करके देता है, करोड़ों रुपये की जेवरात, लाखों रुपये की जेवरात, सिर्फ इस वजह से कि उसके अंदर ज़कात नहीं है, तो ऐसी सूरत में अगर ज़कात से भागने के लिए वो ऐसा अमल करता है तो ऐसी सूरत में उसके ऊपर ज़कात वाजिब हो जाती है, क्योंकि वो ज़कात से बचने के लिए हीला अपना रहा है। जैसे बहुत सारे लोग हीला अपनाते हैं कि जब आखिरी वक्त आता है तो क्या करते हैं, जेवरात को लोगों में तकसीम कर देते हैं ताकि हमारे ऊपर ज़कात ना फ़र्ज हो, कई औरतों में तकसीम कर देते हैं और हर औरत का जेवर निसाब को नहीं पहुँचता होता है, तो ऐसी सूरत में ज़कात फ़र्ज नहीं होती है, तो एक हीला होता है। लिहाजा अगर इंसान हीला करेगा ज़कात के ऊपर अमल ना करने के लिए, तो ऐसी सूरत में उसको ज़कात देना वाजिब और ज़रूरी हो जाएगा। तो ये सात ऐसे मसाइल हैं जिनमें उलमा का या तो इजमा है या तो उलमा का इस बात पर इत्तेफाक है। अब आइए इस मसले पर गौर करते हैं कि जो जायज़ जेवरात हैं औरत के लिए सोने और चांदी के, जिसे औरत इस्तेमाल करती है और निसाब को पहुंच जाए, और उस जेवरात का मकसद किराए पर देना नहीं है और ना ही उससे तिजारत मकसद है ना ही खर्च के लिए है, तो ऐसी सूरत में क्या उस पर ज़कात होगी या ज़कात नहीं होगी? कुछ शक्लें मैंने बताई इससे पहले शुरू में कि जिनमें बाकायदा उलमा का इत्तेफाक है कि देना पड़ेगा, लेकिन यहाँ जेवरात जो औरत इस्तेमाल के लिए बनाती है, औरत के लिए इस्तेमाल के लिए होता है, किराए पर देने के लिए नहीं, और ना ही तिजारत मकसद है, ना ही खर्च करना मकसद है, ना ही सेविंग और बचत मकसद है, ये कोई उसका मकसद नहीं है, तो ऐसी सूरत में उस पर ज़कात होगी या नहीं होगी, इस मसले के अंदर उलमा के यहाँ कवी इख्तलाफ है, शदीद इख्तलाफ है। और इसमें दो बड़े बड़े कौल हैं, एक कौल तो ये है कि वाजिब है और दूसरा कौल ये है कि वाजिब नहीं है। और इख्तलाफ का जो सबब है उसके दो बड़े जौहरी और दो बड़े अहम सबब हैं। पहला सबब यह है कि किताब व सुन्नत के अंदर जो नसूस, जो आयात और हदीसें वारिद हैं, वो जेवरात को शामिल हैं या शामिल नहीं हैं, उन नसूस में या उन नसूस को जेवरात पर उनका इतलाक किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता है, ये असल वजह इख्तलाफ है उलमा के दरमियान। जो कहते हैं कि जेवरात पर भी उसका इतलाक होगा क्योंकि वो जिस मादे और धात से बनते हैं उन पर ज़कात है, जैसे सोना और चांदी ही के जेवरात हैं और सोने और चांदी ही से जेवरात बनाए जाते हैं और सोने और चांदी के अंदर ज़कात होती है, लिहाजा जब उससे बना हुआ है ये तो ये अपने असल के ताबे होगा, लिहाजा ऐसी सूरत में उसके ऊपर ज़कात वाजिब होगी। जैसे दीनार और दिरहम है, दीनार और दिरहम ये असल सोना नहीं है, बल्कि ये असल सोना जो बिस्किट होता है, जो डलियाँ होती हैं उससे इन्हें बनाया जाता है, इनको डाला जाता है और बाकायदा उनके अंदर नाम भी लिखा जाता है और सन लिखा जाता है और बादशाहों की तस्वीरें भी जो है छापी जाती हैं और भी बहुत सारी चीज़ें उसके अंदर दर्ज होती हैं, ये कितने का दीनार है, कितने का ये दिरहम है, वो सारी चीज़ें लिखी जाती हैं। तो उसको असली सोने से ढाला जाता है, असली सोने से उसको ढाला और बनाया जाता है, तो वो सोने का जो है वो सोने का की बिस्किट नहीं है वो, बल्कि सोने की बिस्किट से उसको बाकायदा ढाल करके बनाया जाता है। उसी तरीके से तो जब उस पर शरीयत में बाकायदा ज़कात वाजिब करार दी गई है और दीनार और दिरहम का लफ्ज़ बाकायदा हदीसों के अंदर आया हुआ है, रिक्का और अवाकी का लफ्ज़, उखिया का लफ्ज़ आया हुआ है, जबकि वो सोने से ढाल करके बनाया जाता है और उसके अंदर कुछ चीज़ें मज़ीद लिखी भी जाती हैं और कुछ रखी जाती हैं, तो ऐसी सूरत में जब असल सोने से इसको बनाया गया और उसके अंदर ज़कात फ़र्ज की गई जब निसाब को पहुँच जाए, तो उसी सोने से उसी असल से जब जेवरात को बनाया गया है तो फिर जेवरात पर ज़कात क्यों नहीं होगी जब वो असल को जब वो निसाब को पहुँच जाए? तो ये उन लोगों ने धात और असल को देखा जिन्होंने उसके अंदर ज़कात को फ़र्ज और वाजिब करार दिया। जो लोग ये कहते हैं कि ज़कात नहीं है, तो उनका कहना ये है कि जेवर बनाने की वजह से वो सोने और चांदी की मुशाबिया से निकल जाता है और नकदन नकदी के हुक्म में नहीं आता गोया कि वो, और ऐसी सूरत में वो इस्तेमाल वाली चीज़ों के अंदर आ जाता है क्योंकि उसे इस्तेमाल के लिए बनाया गया है, तो जैसे इस्तेमाल की और अशियाँ हैं उनके ऊपर ज़कात नहीं होती, जैसे घर के सामान हैं, कपड़े हैं, गाड़ियाँ हैं,
तो उसी तरीके से उन पर भी ज़कात नहीं होगी क्योंकि इस्तेमाल के लिए हैं। तो इसका जवाब यह है मेरे भाइयों कि ये जो इस्तेमाल वाली चीज़ें हैं उनकी असल पर ज़कात नहीं है। आप कपड़ा देख लीजिए, कपड़े की असल पर ज़कात नहीं है। कपड़ा काटन से बनता है, धागे से बनता है, उस पर ज़कात नहीं होती। गाड़ियाँ आप देखिए, प्लास्टिक से बनाई जाती हैं या लोहे से बनाई जाती हैं और दीगर धातों से बनाई जाती हैं, उनके भी असल पर ज़कात नहीं होती है। या इंसान और जो चीज़ इस्तेमाल करता है घर के अंदर, उनकी असल पर ज़कात नहीं होती। अगर उन चीज़ों को इंसान तिजारत के लिए रखेगा तब उस पर ज़कात होगी, और इस पर सबका इत्तेफाक है। लिहाजा ये कयास माल फारिक हो जाता है क्योंकि इनकी असल पर ज़कात नहीं होती। जबकि सोने और चांदी से बने हुए जेवरात, उनकी असल सोने और चांदी हैं, उनकी असल पर ज़कात है, लिहाजा सोने और चांदी से बने हुए जेवरात के ऊपर भी ज़कात होगी। और यहाँ जो कपड़े वगैरह हैं, गाड़ियाँ वगैरह हैं, उनकी असल पर ज़कात नहीं होती। तो ये इस बिना पर उन्होंने इसको ये देखा कि भाई ये इस्तेमाल की चीज़ है इसलिए उसके ऊपर ज़कात नहीं, लेकिन ये कयास अपनी जगह पर दुरुस्त नहीं है। दूसरा सबब यह है कि इसके ताल्लुक से जो हदीसें आई हैं या आसार आए हुए सहाबे कराम के, उसके बारे में उलमा के इख्तलाफ है। कुछ उलमा उसको सही करार देते हैं उन हदीसों और आसार को, जबकि कुछ उलमा उनको ज़ईफ़ करार देते हैं। जो उलमा उनको सही करार देते हैं उनके यहाँ ज़कात वाजिब और फ़र्ज़ है, और जो उलमा उनको ज़ईफ़ करार देते हैं उनके यहाँ ज़कात वाजिब और फ़र्ज़ नहीं होती। तो ये दो असबाब हैं जिन असबाब की बिना पर सोने और चांदी के जेवरात में ज़कात है, वाजिब है या नहीं है, इसके बारे में उलमा के इख्तलाफ है। तो इसके बारे में दो बड़े कौल हैं। पहला कौल ये है कि उसके ऊपर ज़कात वाजिब है। उनकी बहुत सारी दलीलें हैं। एक दलील तो यह है कुरान करीम की आयत, वल्लज़ीन यकनिज़ूना अज़्ज़हब वल्फिद्दा वला युन्फ़िकूनहा फ़ी सबीलिल्लाह फ़बशिरहुम बिअज़ाबिन अलीम, कि जो लोग सोना और चांदी को जमा करके रखते हैं और अल्लाह की राह में खर्च नहीं करते, ऐसे लोगों को दर्दनाक अजाब की आप धमकी दे दें, दर्दनाक अजाब उन्हें सुना दें कि ऐसे लोगों को दर्दनाक अजाब होगा। अब देखिए ये जो आयत है ज़हब और फिद्दा, ये दोनों को शामिल है, जेवरात को भी शामिल है, क्योंकि सोने और चांदी ही से जेवरात बनते हैं और ये भी नकदी ही होती है। जैसे इंसान सोना और चांदी का बिस्कुट और सिक्के उसके पास हैं, जब चाहे वो इस्तेमाल कर सकता है, बेच सकता है, ऐसे ही ये भी जब चाहे इंसान उन्हें बेच सकता है, उनको इस्तेमाल कर सकता है। लिहाजा ये आम है, इसमें कोई तफसील नहीं बयान की गई कि जेवरात पर ज़कात नहीं होगी, सिर्फ सोने और चांदी के बिस्किटों पर और सिक्कों पर ज़कात होगी, ये बात नहीं कही गई है। लिहाजा ये उसमें सोने और चांदी के जेवरात भी शामिल होंगे क्योंकि उसी से बनाए गए हैं। लिहाजा जिसकी ज़कात ना दी जाए वो कर्ज है, और कर्ज पर वईद शदीद है, और वईद वाजिब और फ़र्ज चीज़ छोड़ने पर होती है। लिहाजा इससे मालूम हुआ कि जेवरात के अंदर भी ज़कात वाजिब है क्योंकि और सोने और चांदी से बने हुए हैं। इमाम इब्न उसैमीन फरमाते हैं इसके ताल्लुक से, वल आया फी जमी ज़हब वल फिद्दा, ये जो आयत है तमाम सोने और चांदी के बारे में है, वलम तुखस्सिस शैयन दूना शै, और इसमें इस आयत ने किसी चीज़ को खास नहीं किया है कि इसमें फ़लाँ चीज़ दाखिल है फ़लाँ चीज़ दाखिल नहीं है। फ़मन इद्दा खुरूज अल्हुलू अल-मुबाह मिन हादा अल-उमूम फ़अलैहि दलील, जो इस बात का दावा कर रहा हो कि इससे जो हलाल जेवर हैं वो निकल जाते हैं, तो उसको दलील चाह देना है, जबकि इसके लिए कोई दलील नहीं आती। तो लिहाजा इसके उमूम में, सोने और चांदी के उमूम में जेवरात भी शामिल हैं, लिहाजा जेवरात की भी ज़कात निकालना वाजिब है, क्योंकि कुरान के अंदर ऐसे लोगों के लिए जहन्नम की धमकी दी गई है और जहन्नम की धमकी वाजिब छोड़ने ही पर दी जाती है। दूसरी दलील यह है कि सही बुखारी और सही मुस्लिम की रवायत है कि मालवी फरमाते फिर रिक्कत रुबूल उशर, चांदी के अंदर क्या है, रुबूल उशर है यानी 2.5%, लई सफ़ी मदूना खम सत अवाकिन मिनलवर के सदका, 5 रुकिए से कम में अगर चांदी है सदका यानी ज़कात नहीं है। फ़ैज़ा बलगा मिनत दिरहम, जब वो चांदी 200 दिरहम को पहुँच जाए, फ़फ़ी है खम सतो दिराहिम, तो उसके अंदर 5 दिरहम है, 5 दिरहम 200 दिरहम में 5 दिरहम यानी 100 में 2.5 दिरहम यानी 2.5% गोया कि उसको ज़कात निकालना। ये सही बुखारी और सही मुस्लिम की रवायत है। इबन हज़म रहमतुल्लाह इसके बारे में फरमाते हैं कि दोनों सही असर हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, और जो जेवर है चांदी का वो भी चांदी में दाखिल है, लिहाजा उसके अंदर भी ज़कात देना ज़रूरी है। और सोने के बारे में हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है,
कि मा मिन साहिब ज़हब ला युद्दी फीहा इल्ला जुअला लहु यौम अल-क़ियामत सफ़ाया मिन अन-नार युक्वा बिहा, कि जो भी सोने वाला आदमी है जिसके पास सोना है और उसके अंदर ज़कात नहीं देता तो अल-क़ियामत के दिन उससे आग की तख्तियाँ बनाई जाएंगी और उससे उसको दागा जाएगा। तो सोने और चांदी का लफ्ज इस्तेमाल किया गया और ये सब सोने और चांदी के ही से बनते हैं, लिहाजा उनके ऊपर भी ज़कात देना वाजिब और ज़रूरी हुआ। ये दो दलीलें हो गई। तीसरी दलील ये है, इस तरीके से और भी आगे एक और आयत और भी आएगी, हाँ, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अली रज़ी अल्लाह तआला से फरमाया, अबू दाऊद की रवायत है कि फ़ैज़ा कान लका मिअता दिरहम, जब तुम्हारे पास 200 दिरहम हो जाएँ, वहाल अलैहिल हौल, और उस पर साल गुजर जाए, फ़फ़ीहा खमसतु दराहिम, तो उसके अंदर 5 दिरहम होता है, वलैसा अलैका शैउ मिन अज़्ज़हब, और तुम पर सोने में कोई ज़कात नहीं है, हत्ता यकून लका 20 दीनारा, यहाँ तक कि तुम्हारे पास 20 दीनार तक पहुँच जाए, फ़ैज़ा कान लका 20 दीनार, जब तुम्हारे पास 20 दीनार हो जाए, वहाल अलैहिल हौल, और उस पर एक साल गुजर जाए, फ़फ़ीहा निस्फ़ु दीनारिन, उसमें निस्फ़ दीनार है, फ़मा ज़ादा फ़बि हिसाब ज़ालिक, और जो कुछ ज़्यादा होगा इसी के हिसाब से ज़कात देना पड़ेगा। तो आप देखें यहाँ पर दीनार और दिरहम का जिक्र किया गया। दीनार और दिरहम ये सोने के सिक्के हैं, ये सोने के बिस्किट नहीं हैं, सोने से बनाए गए हैं। तो जब दीनार और दिरहम सोने से बनाए गए और उन पर बाकायदा शरीयत में ज़कात देना फ़र्ज़ कर दिया गया है जब वो निसाब को पहुंच जाए, तो लिहाजा सोने और चांदी से जो जेवरात बनेंगे उनके ऊपर भी ज़कात दी जानी होगी, ज़कात देना ज़रूरी होगा। और ये बहुत कवी दलील है उलमा का जो इस बात के कायल हैं कि ज़कात जेवरात के अंदर फ़र्ज है, क्योंकि दीनार और दिरहम ये सोने से बनते हैं और ये सोने के सिक्के हैं, ये सोने की डलियाँ या सोने के बिस्किट नहीं हैं, ये असली सोना, वो उसी असली सोने से बनाए गए सिक्के हैं, उनको ढाला जाता है, उनको बाकायदा बनाया जाता है, गर्म किया जाता है, तपाया जाता है, जैसे जेवरात को बाकायदा गर्म करके बनाया जाता है, ढाला जाता है, तपाया जाता है, उसी तरीके से इनको भी। लिहाजा जब दीनार और दिरहम के अंदर है जो कि सोने और चांदी से बने हुए हैं, इसी तरीके सोने और चांदी से बने हुए जेवरात के ऊपर भी ज़कात देना ज़रूरी होगा। चौथी दलील अमर बिन शुएब नबी हजदही की रवायत है कि एक औरत अल्लाह के रसूल के पास आई और उसके साथ उसकी बेटी भी थी, उफ़ी यद इब्नतिहा मस्कतान गलीज़तान मिन ज़हब, और उसकी बेटी के हाथ में दो बड़े बड़े सोने के कंगन थे, फ़का लहा, तुम्हारे बी ने उससे फरमाया, पूछा, अतोक़ीनी ज़कात हाज़ा, क्या तुम इसकी ज़कात देती हो, तो उसने कहा कि नहीं। तुम्हारे बी ने फरमाया, यसुर्रुकी अन युसव्विरकल्लाहु बिहिमा यौमल क़ियामति सिवारैन मिन नार, कि क्या तुम्हें इस बात से खुशी होगी या तुम इस बात से खुश होती हो कि अल्लाह रब्बुल आलमीन दोनों के बदले क़्यामत के दिन तुम्हें आग का दो कंगन पहनाए। तो उसने क्या किया, फ़खलअतहुमा फ़अल्क़तहुमा इला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो उसने कहा कि नहीं, उन दोनों को उसने निकाल दिया और हमारे नबी के सामने डाल दिया, और क़ालतहुमा लिल्लाहि व रसूलिही, और ये कहा कि दोनों अल्लाह और उसके रसूल के लिए हैं। अबू दाऊद नसई की रवायत है, इब्नुल क़त्तान ने, ज़ैलई ने, इब्नुल मुनक्की ने, अन्नवी ने, अल्बानी ने, इन तमाम उलमा और मुहद्दिसीन ने इस हदीस को सही करार दिया है और कुछ उलमा ने इसको ज़ईफ़ करार दिया है। उन्हीं में से तिर्मिज़ी हैं, नसई इब्ने हिब्बान, इब्न कसीर, बैहक़ी इब्न हज़्म और इब्न जौज़ी वगैरह हैं जिन्होंने इस हदीस को ज़ईफ़ करार दिया है। तो ये हदीस भी दलील है इस बात की, क्योंकि सोने के जो कंगन थे उसके पास और उसमें ज़कात ना देने की बिना पर हमारे नबी ने जहन्नम की धमकी सुनाई और जहन्नम की सज़ा वाजिब छोड़ने पर होती है, लिहाजा ज़कात देना वाजिब हो गया। और दूसरी बात है कि आपने उसे हुक्म दिया, और आपका हुक्म के अंदर या अम्र के अंदर असल वजूब है जब तक कि कोई करीना ना हो जो उसको उसके वजूब से इस्तेहबाब की तरफ ले जाए, और यहाँ पर कोई ऐसा करीना नहीं है जो उसको वजूब से इस्तेहबाब की तरफ ले करके जाए। तो इससे मालूम हुआ कि ज़कात देना देवरात की भी ज़रूरी है और वाजिब है। पाँचवीं दलील यह से आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि हमारे पास अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, फ़राफ़ यदैया फतखात मिन वर्क़िन, तो आपने मेरे हाथ में चांदी की बड़ी बड़ी अंगूठियाँ देखी, फ़क़ाल मा हाज़ा या आयशा, इससे पहले एक हदीस सोने के बारे में थी चांदी के बारे में, तो हमारे नबी ने उनसे पूछा आयशा क्या है, तो उन्होंने कहा सनअतुहुन्ना तुज़य्यिनुलका या रसूलल्लाह, मैंने इनको बनवाया है ताकि मैं आपके लिए ज़ीनत अख्तियार करूँ। तो हमारे नबी ने कहा तो दीन ज़कातहुन, क्या तुम इनकी ज़कात देती हो, तो उसने कहा कि नहीं।
قال هو حسبك من النار, تو میں نبی نے فرمایا کہ وہ تمہارے لیے جہنم میں لے جانے کے لیے کافی ہے. تو یہ ابو داؤد کی روایت ہے, ابن حجر اور البانی رحمۃ اللہ علیہما نے اس کو صحیح قرار دیا ہے, جبکہ امام ترمذی نے, دارقطنی نے اور ذہبی اور ابن عبد الہادی نے اسے کیا کیا ضعیف قرار دیا. میں ساری باتیں پیش کر رہا ہوں آپ لوگوں کے سامنے, کیونکہ میں نے شروع بتایا تھا کہ جو حدیثیں اور آثار ہیں ان کے بارے میں اہل علماء کا, اہل علم کا اختلاف ہے کہ وہ صحیح یا ضعیف ہے یا صحیح ہے یا صحیح نہیں ہے. لیکن میں یہاں کہوں گا کہ اگر آپ ایسا دیکھیں گے تو بہت ساری حدیثوں کے بارے میں علماء کا اختلاف ہے. تو یہ حدیثیں گرچہ مختلف ہی ہیں, بعض علماء نے کہا ہے, لیکن قرآن کے عموم کے موافق ہیں اور اصل کے موافق ہیں, لہٰذا یہ ان کے اندر زکوٰۃ نکالنا ہی ان سے ثابت ہوتا ہے, جیسا کہ علماء نے دلیل میں ان حدیثوں کو پیش کیا. یہاں پر وجہ استدلال کیا ہے؟ وجہ استدلال یہ ہے کہ اس میں ہمارے نبی نے جہنم کی سزا سنائی ہے اور واجب چھوڑنے ہی پر جہنم کی سزا ہوتی ہے, لہذا زکوٰۃ نکالنا واجب ہو گیا. چھٹی دلیل یہ ہے کہ ام سلمہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ کنت البس اوضاح من ذہب, میں سونے کے زیور پہنا کرتی تھی. اوضاح کہتے ہیں زیور کو, اوضاح یہ شروع میں یا اصل میں یہ چاندی کے زیورات پر اس کا استعمال ہوتا تھا, لیکن بعد میں سونے کے زیورات پر بھی اس کا اطلاق ہونے لگا, جیسے یہاں حدیث کے اندر. تو کہتی کہ میرے پاس سونے کے زیورات تھے, فقل تو یا رسول اللہ کنز ہو, تمہارے نبی تو نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا وہ کنز ہے؟ تو ہمارے نبی نے فرمایا ما بلغا ان تودی زکاتہ فزوق کیا فلحی سب کنز, اگر وہ نصاب کو پہنچ جائے اور تم اس کی زکوٰۃ دے دو تو وہ کنز نہیں ہوگا. کنز وہ ہوتا ہے جس کی زکوٰۃ نہ دی جائے, اور چونکہ آپ نے اس کی زکوٰۃ دے دی سونے کے کنگن کی یا سونے کی زیورات کی, لہذا اس کا شمار کنز کے اندر نہیں ہوگا. یہ ابو داؤد کی روایت ہے اور اس کی سند جو ہے رجال ثقات ہیں. ہاں اس کے اندر ایک یہ ہے ضعف کا سبب کہ عطا بن ابی رباح نے ام سلمہ سے اس کو نہیں سنا ہے, جیسا کہ امام علی بن مدینی کہتے ہیں اور ابن القطان نے اس کو صحیح قرار دیا ہے اور امام راقی نے اس کی سند کو جید قرار دیا ہے اور امام البانی رحمۃ اللہ نے اس کو ضعیف قرار دیا اس حدیث کو. تو اس میں بھی چاندی کے یہ سونے کا زیور تھا اور ہمارے نبی نے فرمایا اگر تم زکوٰۃ دو گی تو اس صورت میں کیا ہوگا؟ کنز نہیں ہوگا. اس سے معلوم ہوا کہ زکوٰۃ دینا ضروری ہے. ساتویں دلیل ہے ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ ان سے ایک عورت نے سوال کیا زیور کے بارے میں کہ کیا اس کے اندر زکوٰۃ ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ ہاں, جب 200 درہم کو پہنچ جائے تو اس کے اندر زکوٰۃ تم دو. پھر اس نے کہا کہ میرے زیر کفالت کچھ یتیم بچے ہیں, تو کیا میں ان کو وہ دے سکتی ہوں؟ تو انہوں نے کہا کہ ہاں تم ان کو دے سکتی ہو. ابن مصنف عبد الرزاق میں یہ اثر موجود ہے اور یہ اثر جو ہے ان سے سندن ثابت ہے. تو یہ 7 دلیلیں ہوگی ان علماء کی جو اس بات کے قائل ہیں کہ سونے اور چاندی کے زیورات کے اندر زکوٰۃ ہے. اب آئیے ان علماء کے دلیلوں کو ہم دیکھتے اور پڑھتے ہیں, سنتے ہیں, جو علماء اس بات کے قائل ہیں کہ سونے اور چاندی کے زیورات میں زکوٰۃ نہیں. ان کی پہلی دلیل یہ ہے کہ جتنے بھی نصوص موجود ہیں کتاب و سنت کے اندر وہ سونے اور چاندی کے سکوں کے بارے میں ہیں اور زیورات کے بارے میں نہیں ہیں, اور زیورات کو شامل نہیں ہیں. زیورات ایک الگ چیز ہو جاتی ہے اور سونے اور چاندی کے سکوں کے لیے ہے وہ, لہذا اسی صورت میں جب ان کو شامل نہیں ہے تو اس میں زکوٰۃ نہیں ہے. اور اس کا جواب دیا گیا کہ سونے اور چاندی کے سکے بھی سونے سے بنے ہوئے ہیں, تو لہٰذا جب سونے سے بننے والے سکوں پر زکوٰۃ ہے تو سونے سے بننے والے, چاندی سے بننے والے زیورات پر بھی زکوٰۃ ہونی چاہیے. دوسری ان کی دلیل یہ ہے کہ رقہ اور اواقی یعنی اقیہ, یہ بھی یہ زیور کو نہیں کہتے بلکہ سونے کے سکوں کو کہا جاتا ہے. لغت میں رقہ اور اقیہ یہ کیا ہیں؟ یہ زیور نہیں ہیں, اور صحیح بات ہے لغت کے اعتبار سے ان کو زیور نہیں کہا جاتا, اور یہ چاندی کے سکوں پر اس کا استعمال ہوتا ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ چاندی کے سکوں پر اس کا استعمال کیا گیا, یہ سکے مراد ہیں نہ کہ زیورات مراد ہیں. تیسری بات انہوں نے کہی ہے کہ کنز سونے اور چاندی کے زیورات کو نہیں کہا جاتا, بلکہ اس سے وہ سونے اور چاندی مراد ہیں جن کو خرچ کرنے کے لیے کہا گیا ہے, یعنی سونے اور چاندی کے سکے مراد ہیں نہ کہ زیورات مراد ہیں. کیونکہ اللہ رب العالمین نے کیا فرمایا, ولا ينفقونها فی سبیل اللہ, کہ اس سونے اور چاندی کو خرچ نہیں کرتے. تو سونا اور چاندی کے جو سکے ہوتے ہیں وہ خرچ کرنے کے لیے ہوتے ہیں, البتہ سونے اور چاندی کے جو زیورات ہوتے ہیں وہ خرچ کرنے کے لیے نہیں بلکہ استعمال کرنے کے لیے ہوتے ہیں. لہذا یہ لغت کے اعتبار سے ان کو کنز نہیں کہا جائے گا, لہذا ان پر زکوٰۃ نہیں ہوگی. اس کا جواب وہی دیا جائے گا جو اس سے پہلے جواب دیا گیا کہ رقہ اور وقیہ گرچہ لغت کے اعتبار سے
सोने और चांदी के जेवरात पर उसका इतलाक नहीं होता, लेकिन सोने और चांदी के बने हुए सिक्कों पर होता है, तो लिहाजा ये भी सोने और चांदी के बने हुए सिक्के जेवरात हैं, लिहाजा उन पर भी ज़कात दी जाएगी। और जब लगत और शरीयत के अंदर तआरुज़ हो जाए तो शरीयत की इस्तिलाह को मुकद्दम किया जाता है। और रही ये दलील कि वो कंज नहीं है, तो अगर उसकी ज़कात देंगे तो कंज नहीं रहेगा, और अगर ज़कात देंगे तो अगर ज़कात नहीं देंगे तो कंज हो जाएगा, और अगर ज़कात दे देंगे तो कंज नहीं रहेगा। और जैसे सोने और चांदी के सिक्के को इंसान खर्च करता है, ऐसे सोने और चांदी के जेवरात को भी इंसान खर्च करता है, जब चाहता उसको बेच लेता है, जब चाहता उसको इस्तेमाल कर लेता है। लिहाजा ये कहना कि ये इंसान से खर्च नहीं करता है, ये कहना सही नहीं है, क्योंकि सोने और चांदी के जेवरात अगर खर्च के लिए हैं तो मैंने शुरू में बयान किया कि इसके ऊपर ज़कात वाजिब है और इसमें उलमा का कोई इख्तलाफ नहीं है, ये मुत्तफ़क़ अलैह मसला है। लिहाजा सोने और चांदी के जेवरात खर्च के लिए अगर है तो उस पर कोई मसला ही नहीं है, और सोना और चांदी अगर इस्तेमाल ही के लिए है तो भी जब चाहे औरत उसको बेच सकती है, मर्द उसको बेच सकता है, जैसे सोने के सिक्के होते हैं सेम वही हुक्म उसका भी होता है, तो इस नाइये से भी उसके अंदर ज़कात होगी। चौथी दलील इनकी यह है कि रही वो हदीसें और आसार जिनसे वजूब साबित होता है तो सब के सब ज़ईफ़ हैं, वो सही नहीं है और उलमा ने उनको ज़ईफ़ करार दिया है। तो उसका जवाब यह है कि उन हदीसों के बारे में ऐसे भी उलमा हैं जिन्होंने उनको सही करार दिया, इसलिए मैंने दोनों अकवाल आप लोगों के सामने हदीस के ताल्लुक से पेश किए, जिन उलमा ने सही करार दिया उनको भी, और जिन्हें जिन्होंने ज़ईफ़ करार दिया उनका भी कौल मैंने पेश किया। तो इससे इख्तलाफ़ की बिना पर हम इसको नहीं छोड़ देंगे, बहुत सारी हदीसों के अंदर इख्तलाफ है, तो क्या इख्तलाफ की बिना पर हम छोड़ देंगे उसके ऊपर अमल करना? तो ये जो हदीसें हैं अगरचे उसके उसको कुछ उलमा ने ये ज़ईफ़ करार दिया है, लेकिन जो कुरानों और अहादीस के जो आम उमूम और नसूस हैं उनके मुआफिक हैं, लिहाजा उन्हीं के और उनकी तायद करती हैं, लिहाजा वो हदीसें काबिल अमल और काबिल हुज्जत होंगी। पाँचवा कौल उनका यह है, या पाँचवीं दलील कहते हैं कि सहाबा से अक्सर सहाबा से ज़कात के अदम वजूब का सबूत है, जैसे जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, अस्मा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, और भी बड़े और सहाबे कराम से आता है कि वो ज़ेवरात में ज़कात के कायल नहीं थे। हम ये कहते हैं इसके जवाब में कि और भी सहाबा हैं जो ज़ेवरात में ज़कात के कायल थे, जैसे कि अब्दुल्लाह बिन मसूद हैं, और भी कुछ सहाबे कराम से बयान किया जाता है। तो जब सहाबा का कौल उस वक्त मोतबर होगा जब उनका आपस में इख्तलाफ ना हो, जब सहाबा का आपस में इख्तलाफ हो जाए तो उस कौल को अपनाया जाएगा जो किताब व सुन्नत के मुआफिक होगा, और किताब व सुन्नत के मुआफिक वो कौल है जिसमें ज़कात वाजिब, जो ज़कात को वाजिब कहते हैं, क्योंकि कुरान व सुन्नत के नुसूस इसी की तरफ इशारा और रहनुमाई करते हैं। छठी चीज़ उनकी यह है कि कपड़े और इस्तेमाल की चीज़ों पर वो कयास करते हुए कहते हैं कि उसके अंदर ज़कात नहीं है, क्योंकि वो इस्तेमाल के जैसे कपड़े और इस तरीके से और दीगर चीज़ें इस्तेमाल की होती हैं तो उनके अंदर ज़कात नहीं होती, ऐसे ही ये चीज़ इस्तेमाल के लिए, लिहाजा उसके ऊपर ज़कात नहीं होगी। तो उसका जवाब यह है कि देखिए, कपड़े और गाड़ियाँ और इस तरीके से और चीज़ें जो इस्तेमाल की हैं उनकी असल में ज़कात नहीं है, और यहाँ जो ज़ेवरात हैं सोने और चांदी की उनकी असल में ज़कात है, उनकी असल में ज़कात है, और उनसे बने हुए दीनार और दिरहम के अंदर भी ज़कात है, लिहाजा ये क्यास माल फारिक है, ये क्यास माल फारिक है। कपड़े की जो असल है कॉटन है या रुई है या धागे, उन पर ज़कात नहीं है असल में, ऐसे ही गाड़ियां हैं उनकी जो असल है उन पर ज़कात नहीं है, ऐसी और जो चीज़ें हैं जो उनकी असल है उन पर ज़कात नहीं है, और यहाँ जो मसला है यहाँ उनकी असल पर ज़कात है, इल्ला ये कि अगर ये कॉटन ये सारी चीज़ें इंसान ज़कात तिजारत के लिए करता है तो अमवाल तिजारत में शुमार होगा, लिहाजा अमवाल तिजारत में शुमार होने की बिना पर उनकी ज़कात होगी, लेकिन उनकी असल में ज़कात नहीं होती। तो ये दोनों दो मसले हो गए, यहाँ सोना और चांदी असल उस पर ज़कात, और यहाँ कपड़े की असल में ज़कात नहीं, लिहाजा दोनों का एक दूसरे पर कयास करना सही नहीं। सातवीं दलील उनकी यह है कि उन अमवाल में ज़कात होती है जिन अमवाल के अंदर नमू और ज़्यादती होती है, यानी वो माल बढ़ता रहता है, और ज़कात के अंदर एक माना जो है इजाफे का भी पाया जाता है, और जबकि जो जेवरात होते हैं उनमें इजाफा नहीं होता, वो बढ़ता नहीं है, उसके अंदर नमू नहीं होता, लिहाजा इसी सूरत में उनके अंदर ज़कात नहीं होगी। तो हम ये कहेंगे कि आपका ये कहना सही नहीं है, इसलिए कि ज़कात के लिए माल के अंदर इजाफा होना ज़रूरी नहीं है,
ज़कात के अंदर इजाफे का जो माल मतलब माना पाया जाता है, वो इजाफा का मतलब ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन उस माल के अंदर इजाफा करता है और माल को बढ़ाता है। लोग दुआएं देते हैं, अल्लाह ताला उस माल के अंदर बरकत देता है, माल बढ़ता है। लेकिन अगर माल नहीं बढ़ता है, उसी उतना ही माल इंसान के पास मौजूद है, तो भी ऐसी सूरत में इंसान को ज़कात देना पड़ता है। मिसाल के तौर पर अगर किसी आदमी के पास 10 लाख रुपये हैं और 10 साल से उसके पास 80 लाख रुपये हैं, तो क्या वो ज़कात नहीं देगा? जबकि उसके माल में कोई इजाफा नहीं हुआ, उसके माल में कोई बढ़ोतरी नहीं हुई। और वो उलमा भी कहेंगे, आप उनसे पूछेंगे जो ज़ेवरात में ज़कात के कायल नहीं है, कि अगर आदमी के पास इतने पैसे हैं जो निसाब को पहुँचे हुए हैं, तो निसाब को पहुँचना ये शर्त है, ये नहीं कि उसके अंदर इजाफा होना, ये शर्त नहीं है। किसी ने इसको शर्त करार नहीं दिया, ये लुगत के अतबार से लोगों ने कहा है। लिहाजा शरीयत की इस्तिलाह में ये इजाफा ज़रूरी नहीं है। लिहाजा अगर किसी आदमी के पास माल मौजूद है तो उसे हर साल ज़कात देगा, निसाब को अगर पहुँचा हुआ है, जब ज़कात देते देते निसाब से कम हो जाएगा तो ऐसी सूरत में उस पर ज़कात नहीं होगी। जब तक निसाब को पहुँचा हुआ तब तक उसको ज़कात देना है। ऐसे आप जानवर की मिसाल ले लीजिए, जानवरों का भी निसाब है, जब जानवर निसाब को पहुँच जाएंगे उस हदद को जो मतलूब है ज़कात देने के लिए, तो अगर उसने ज़कात दे दिया मान लीजिए 1 साल, अब अगले साल भी अगर वो ना बढ़ें, उतने ही रह जाएं, तो भी उनको ज़कात देना है। ये नहीं कह सकते मैंने गुज़श्ता साल ज़कात दिया था, अब कैसे ज़कात दें, ये तो हमारे पास उतने ही जानवर हैं जितना गुज़श्ता साल थे, तो उसका कहना सही नहीं होगा। ऐसे आप देखें प्लाट है, इंसान बिजनेस के लिए लिया है, तिजारत के लिए लिया है, इंसान उसको रखा हुआ अगर वो नहीं उसके पास है, तो हर साल उसकी करंट वैल्यू का अंदाज़ा लगा कर तो उसको ज़कात देगा। ये नहीं कह सकता कि भाई मैंने तो गुज़श्ता साल दिया तो मिसाल नहीं देंगे। यह आदमी के पास सोने के सिक्के हैं, आदमी के पास सोने के सिक्के हैं जिस पर यह भी ज़कात के कायल हैं, सोने के सिक्के हैं, सोने की डलियाँ इंसान के पास मौजूद हैं, या सोने के बिस्किट हैं और उतने ही हैं कई सालों से, तो क्या उस पर ज़कात नहीं दिया जाएगा? उस पर भी ज़कात दिया जाएगा, जबकि उसके अंदर कोई इजाफा नहीं हो रहा, उसके अंदर कोई बढ़ोतरी नहीं हो रही है। लिहाजा उनका यह कहना सही नहीं है कि बढ़ोतरी होगी तभी ज़कात दी जाएगी, और चूँकि यहाँ ज़ेवरात के अंदर बढ़ोतरी नहीं होती इसलिए ज़कात नहीं दी जाएगी, तो उनका यह कहना, उनका यह कयास या उनकी दलील सही नहीं है। तो मेरे भाइयों, ये उनकी कुछ दलीलें हैं जो मैंने आपके साथ बयान की हैं। खुलासे कलाम ये है मेरे भाइयों कि इन तमाम बातों का जो खुलासा है वो ये है कि इस्लाम के अंदर सोने और चांदी के सिक्के और दिनार और दिरहम पर ज़कात फ़र्ज़ की गई है, और ये ज़ेवरात भी सोने और चांदी से बने हुए हैं, ये असल हैं, दोनों कीमत हैं। लिहाजा और फिर कुरान और सुन्नत के अंदर ज़हब और फिद्दा में वो भी शामिल हैं, क्योंकि उनकी असल ज़हब और फिद्दा ही है। लिहाजा और हदीसें भी आती हैं, और वो सारी हदीसें जो कुरान के उमूम हैं उनके मुआफिक हैं। लिहाजा इसमें सही कौल ही है कि ज़ेवरात के अंदर ज़कात देना इंसान के लिए ज़रूरी है, ख़ास तौर से इन हालात में। ये जो भी हालात हैं कि एक तो लोग ज़कात नहीं देते, नंबर दो अगर देते भी हैं तो पूरी ज़कात नहीं देते, नंबर तीन ऐसी भी औरतें हैं बाज़ इलाकों और बाज़ शहरों के अंदर बाज़ सूबों में कि बाकायदा उनके पास किलो की शक्ल में ज़ेवरात होते हैं, कई कई किलो उनके पास ज़ेवरात होते हैं, शादी के मौके पर उनके माँ बाप देते हैं या इस तरीके से उनके पास होते हैं, और कई कई किलो उनके पास ज़ेवरात होते हैं। तो क्या अगर हम ये कह दें कि ज़कात नहीं होगी जबकि उनकी असल पर ज़कात होती है, तो फिर एक बहुत बड़ा यानी लोग महरूम रह जाएंगे ज़कात से। और चौथी चीज़ ये है कि फ़करा और मसाकीन के हकूक़ की इसमें ज़्यादा अदायगी है। लिहाजा इन तमाम बातों का खुलासा ये है कि ज़ेवरात के अंदर सोने और चांदी के ज़ेवरात के अंदर भी ज़कात देना वाजिब और ज़रूरी है, इसके अंदर ज़कात देना वाजिब और ज़रूरी है। और क्योंकि यही असल है, लिहाजा जब असल यही है तो उसको असल से निकालने के लिए हमारे पास कोई दलील नहीं है। लिहाजा सोने और चांदी में क्या जो उलमा कहते हैं, जो कायल हैं कि सोने और चांदी के अंदर ज़कात है, उनके अंदर ज़कात वही कौल इसके अंदर ज़्यादा सही है और वही कौल राजे है कि इंसान सोने और चांदी की के ज़ेवरात की भी ज़कात दे। तो ये उसके ताल्लुक से मसाइल थे। और कुछ उलमा ऐसे भी हैं जो अहवत कहते हैं कि इसके अंदर अहवत यह है कि इंसान ज़कात दे दे, जैसे इमाम ख़त्ताबी हैं और इमाम शेख मोहम्मद शिनकीती हैं कि वो फरमाते हैं कि ज़कात निकालना यही ज़्यादा अहवत है। और भी दामा यूरीबुक एला माला यूरीबुक,
कि जिस पर आपको कोई शक ना हो उस पर आप अमल कीजिए, और जिसको जो अगर किसी चीज़ में आपको शक हो जाए आप उसको छोड़ दीजिए। इस तरीके से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस है कि जो शुबहात से बच गया उसने अपने दीन को बचा लिया, अपनी इज्जत उसने बचा ली। तो ये भी इंसान को अपनी निगाहों के सामने बातें रखनी चाहिए। तो इस हमारी बात का खुलासा यह है कि सोने और चांदी की ज़ेवरात में जो उलमा इस बात के कायल हैं कि ज़कात फ़र्ज है, उन्हीं का कौल ज़्यादा राजे नज़र आता है। अल्लाह रब्बुल आमीन हम सबको तौफीक दे, अल्लाह रब्बुल आमीन हम सबको अपने नबी की सुन्नत पर कायम रखे। आमीन। जज़ाकुमुल्लाह खैर व सल्लल्लाहु अला मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमईन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।